Class 2, this is your English literature book, A Tale for Daisy Rabbit. I have explained the part 1 of this lesson. In this lesson, we get the characters. The first is Daisy, the rabbit, Stripe, the tiger cub, Jumpy, the monkey, Rook, the crow, Squeak, the mouse. I will explain this lesson again. डेज़ी इज सिटिंग इन अ फॉरेस्ट. डेज़ी एक जंगल में बैठी हुई है. डेज़ी लुक स्ट्राइप. डेज़ी स्ट्राइप को देखती है और कहती है, आई हैव लवली वाइट एंड ग्रे फर एंड 2 ब्यूटीफुल लॉन्ग ईयर्स एंड सी हाउ शाइनी माई आईज आर. वो स्ट्राइप को कहती है कि देखो मेरे पास कितनी खूबसूरत सफ़ेद और भूरे रंग के क्या है, फर है, और मेरे पास 2 लंबे लंबे कान हैं, और देखो मेरी आंखें कितनी चमकीली हैं. स्ट्राइप कहता है, बट लुक हाउ शॉर्ट एंड स्टबी योर टेल इज़. लेकिन अपने पूँछ को तो देखो, वो कितनी छोटी है और कितनी कड़े बालों वाली है. लुक एट माई टेल. मेरी पूँछ को देखो. इट इज़ लॉन्ग एंड नाइस. ये लंबी और अच्छी भी है. इट हेल्प्स मी जम्प. ये मुझे कूदने में मदद करती है. आई कैन वेव इट टू शो इफ़ आई एम हैप्पी और एंग्री. मैं इसे हिलाकर ये दिखा सकता हूँ कि मैं खुश हूँ या नाराज़ हूँ. पुअर डेज़ी इज सैड. शी डज़ नॉट लाइक हर टेल एट ऑल. इट इज़ शॉर्ट एंड स्टबी. शी क्राइज. बेचारी डेज़ी जो रहती है वो दुखी हो जाती है. अब उसे अपनी पूँछ पसंद नहीं आती है, क्योंकि उसकी पूँछ जो रहती है वो रोने लगती है. वो कहती है कि मेरी पूँछ छोटी और कड़े बालों वाली है. डेज़ी टू हरसेल्फ. डेज़ी खुद से कहती है, अदर एनिमल्स इन द फॉरेस्ट हैव लवली टेल्स. दूसरे जो जानवर है इस जंगल में, उनके पास बहुत ही खूबसूरत सा पूँछ है. शैमली द फॉक्स हैज़ अ लॉन्ग एंड बुशी टेल. शैमली जो लोमड़ी है उसके पास लॉन्ग यानी कि लंबा और बुशी में सोता है, घना क्या है, पूँछ है. स्ट्राइप द टाइगर हैज़ लॉन्ग स्ट्राइप टेल. स्ट्राइप जो टाइगर है उसके पास लंबी और धारीदार पूँछ है. हिज टेल गोज स्विश स्विश व्हेन ही वॉक्स. जब वो चलता है तो उसकी पूँछ हिलती है. जम्पी हैज़ अ लॉन्ग टेल टू. जम्पी के पास भी क्या है, एक लंबी सी पूँछ है. आई टू वांट अ लॉन्ग टेल. मुझे भी एक लंबी पूँछ चाहिए. रुक कहता है, अ पुअर डेज़ी हाउ सैड शी इज़. जम्पी लेट्स गेट हर अ न्यू टेल. रुक कहता है, बेचारी डेज़ी वो कितनी दुखी है, चलो उसके लिए एक नए पूँछ लाते हैं. जम्पी, अ न्यू टेल बट हाउ. लंबी पूँछ, लेकिन कैसे. रुक थिंकिंग, लेट्स गेट अ स्मॉल पीस ऑफ रॉप फ्रॉम द विलेज. चलो एक रस्सी का टुकड़ा लेके आते हैं गांव से. जम्पी, गुड आइडिया. वी विल टाई द रॉप अराउंड डेज़ी शॉर्ट टेल. इट विल हैंग बिहाइंड हर. जम्पी कहता है, ये बहुत ही अच्छा आइडिया है. हम लोग उस रस्सी को डेज़ी के छोटी पूँछ पे बांध देंगे. इट विल हैंग बिहाइंड हर, और वो उसके पीछे लटकी हुई रहेगी. दे गेट अ पीस ऑफ रॉप एंड टाई इट अराउंड डेज़ीज टेल. वह लोग एक रस्सी का टुकड़ा लेके आते हैं और डेज़ी के पूँछ में बांध देते हैं. शी नाउ हैज़ अ लॉन्ग टेल. अब डेज़ी के पास एक लंबी पूँछ रहती है. डेज़ी हैप्पीली, my tail is long now, wiggles her bottom, and it really goes swish swish when I wiggle my bottom. Thank you, Rook. Thank you, Jumpy. डेज़ी जो रहती है वो खुशी खुशी कहती है, My tail is long now. अब मेरी पूँछ लंबी है. और वो क्या करती है, वो अपनी पूँछ में हरकतें करती है. एंड इट रियली गोज स्विश स्विश. और ये सच में हिलता है जब भी मैं अब क्या करती हूँ तो ये हिलने लगती है, ये स्विश स्विश करती है. थैंक यू रुक. थैंक यू जम्पी.
वो डेज़ी जो रहती है वो रुक का और जंपी का शुक्रिया अदा करती है। बोथ स्माइल एंड वेव आफ्टर अ वाइल। कुछ देर के बाद दोनों मुस्कुराते हैं और हाथ हिलाते हैं। डेज़ी, let me show off my new tail to everyone. She begins to hop and jump, hop, jump, hop, jump. Here I go. After a while, the sun sets. It is evening. I should go home now. Hopes but falls back. Oh, my tail is caught in the bush. How will I go home now? वो अपनी दुम इधर उधर हिलाती है और कुछ देर बाद दोनों रुक और जंपी खुश हो जाते हैं और हाथ हिलाने लगते हैं। डेज़ी, लेट मी शो ऑफ माई न्यू टेल टू एवरीवन। अब तुम लोग तो मेरी नई पूँछ देख चुके हो, अब चलो मैं अपनी पूँछ को दूसरे जानवरों को दिखाती हूँ। शी बिगेन्स टू होप एंड जंप। वो क्या करती है? वो कूदने लगती है, कूदती है, दौड़ती कूदती है, होप जंप हियर आई गो। और वो उस न्यू टेल को लेके बहुत खुश हो जाती है और वो कूदते कूदते बहुत घूमती है। आफ्टर अ वाइल द सन सेट्स, इट इज़ इवनिंग। कुछ देर के बाद सूरज ढल जाता है तो शाम हो जाती है। आई शुड गो होम नाउ, होप्स बट फॉल्स बैक। Oh, my tail is caught in the bush. How will I go home now? सूरज ढलने के बाद शाम हो जाती है तो डेज़ी रैबिट जो रहती है वो कहती है आई शुड गो होम नाउ। मुझे अब घर जाना चाहिए। होप्स बट फॉल्स बैक। वो कूदती है लेकिन वो क्या हो जाती है? गिर जाती है। ओह, माई टेल इज़ काउट इन द बश। और कहती है अरे मेरी पूँछ झाड़ियों में फंस गई। हाउ विल आई गो होम नाउ? अब मैं घर कैसे जाऊंगी? डेज़ी पुल्स एंड पुल्स बट शी कैन नॉट मूव, शी इज़ स्टक। डेज़ी जो रहती है वो बार बार खींचती है, बहुत खींचती है, लेकिन उसकी दुम जो रहती है वो झाड़ियों में अटक जाती है। Oh, the rope is caught in the thorns. अरे जो रस्सी रहती है वो कांटों में फंस गई। How I wish I did not have this tail. काश मेरे पास ये पूँछ नहीं होती। I could have run home. मैं दौड़ के अपने घर चली जाती। But I am stuck now. लेकिन मैं यहाँ अटक गई हूँ। Begins to cry. और वो रोने लगती है, बहुत रोने लगती है क्योंकि उसकी पूँछ जो रहती है वो झाड़ियों में अटक जाती है और जो झाड़ियों में कांटे होते हैं उसमें फंस जाती है। डेज़ी रैबिट जो सुबह से खेलती रहती है उसे घर जाना रहता है। अब डेज़ी रैबिट रोने लगती है। स्क्विक हेयर्स डेज़ीज़ क्राई। स्क्विक जो रहता है वो डेज़ी के रोना को सुन लेता है। स्क्विक कहता है Oh dear, your tail is caught in the bush. Don't worry, Daisy. I will cut the rope with my sharp teeth. Begins to bite the rope. अरे प्यारी, तुम्हारी पूँछ जो है वो झाड़ियों में फंस गई है। चिंता मत करो, मैं अपने तेज़ दांतों से क्या करूँगा? इस रस्सी को काट दूँगा। Begins to bite the rope. और वो स्क्विक जो रहता है वो रस्सी को काटना शुरू कर देता है। आफ्टर सम टाइम, कुछ देर बाद, स्क्विक लुक डेज़ी। स्क्विक डेज़ी को देखता है और कहता है यू आर फ्री नाउ। तुम अब आज़ाद हो। रन होम, दौड़ के जाओ अपने घर। डेज़ी, थैंक यू स्क्विक। शी हैप्पीली होप्स बैक होम। आई डोंट वांट अ लॉन्ग टेल। My little tail is good enough for me. जब स्क्विक जो रहता है उस रस्सी को काट देता है तो वो डेज़ी आज़ाद हो जाती है
और स्क्विक कहता है उसको देखते हुए कि तुम जाओ अपने घर, दौड़ के चली जाओ। डेज़ी स्क्विक का शुक्रिया अदा करती है और वो खुशी खुशी कूदते हुए अपने घर वापस लौट जाती है और कहती है आई डोंट वांट अ लॉन्ग टेल, मुझे अब लंबे पूँछ की ज़रूरत नहीं है। माई लिटिल टेल इज़ गुड इनफ फॉर मी, मेरी जो छोटी पूँछ है वो मेरे लिए काफ़ी है। तो ये जो लेसन था, ए टेल फॉर डेज़ी रैबिट, एक पूँछ डेज़ी रैबिट के लिए। तो यहाँ पे कुछ वर्ड मीनिंग को, कुछ हार्ड वर्ड्स को अंडरलाइन कर देती हूँ, आप लोग याद कर लीजिएगा। अराउंड, अराउंड मिस होता है चारों ओर। टेल मिस होता है पूँछ। हैप्पीली यानी कि खुशी खुशी। लॉन्ग मिस होता है लंबा। नाउ मिस अब। विगल्स मिस होता है हरकत। स्विस मिस होता है हिलना। थैंक यू मिस शुक्रिया। स्माइल मिस मुस्कुराना। वेव मिस होता है हाथ हिलाना या हिलाना। आफ्टर ए वाइल, वाइल मिस होता है जबकि, तब तक। शो मिस दिखाना। एवरीवन, हर किसी को। होप मिस होता है कूदना। इवनिंग यानी कि शाम। काउट मिस पकड़ा गया। बुश यानी कि झाड़ियाँ। होम मिस घर। बुशी, बुशी मिस होता है कवर्ड विथ थिक हेयर। कवर्ड विथ थिक हेयर यानी घना। स्ट्राइप, लॉन्ग थिन अलाइंस ऑफ कलर। स्ट्राइप मिस होता है धारी। विगल्स, मूव्स फ्रॉम साइड टू साइड। विगल्स मिस होता है हरकत करना। काउट, काउट मिस पकड़ा गया। पुल्स मिस होता है खींचना। मूव मिस हिलना। स्टक मिस अटकना। थॉर्न्स यानी कि कांटे। विश मिस दुआ करना। बिगिन में शुरू होना। कट मिस काटना। शार्प मिस तेज। बाइट यानी कि दांत से काटना। फ्री, फ्री मिस आज़ाद। लुक मिस देखना। हैप्पीली मिस खुशी खुशी। वांट मिस चाहना। इनफ मिस होता है काफ़ी। फॉर के लिए। डेज़ीज न्यू टेल गेट्स स्टक इन द। डेज़ी की जो नई पूँछ थी वो कहाँ पे अटक गई थी? Daisy's new tail gets stuck in the thorns. कांटों में क्या हो गई थी? जंगल झाड़ियों में जो कांटे थे उसी में उसकी पूँछ जाके अटक गई थी।
इन द थॉर्न, THORNS, थॉर्न्स। यहाँ पे भी कुछ वर्ड मीनिंग दिए गए हैं। लवली, वेरी नाइस, स्टबी, शॉर्ट एंड थिक, छोटा और घना, वेरी नाइस यानी कि बहुत अच्छा, डेजी इज सैड बिकॉज, डेजी दुखी है क्योंकि उसके पास एक लंबी पूंछ नहीं है, इस वजह से वो क्या रहती है, दुखी रहती है। इसमें जितना वर्ड मीनिंग दिया गया है और हार्ड वर्ड्स जितने दिए गए हैं आप लोग याद कर लीजिएगा।